सबसे पहले गाइस ये वीडियो देखो। अगर आपको भी ये वाला साउंड इफेक्ट चाहिए तो सिंपल इस वीडियो को लाइक करना है और मेरे पेज को फॉलो करना है। उसके बाद आप लोग को बायो में मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल का लिंक, वहां से आप लोग साउंड इफेक्ट को ले सकते हो, ठीक है।